तो भाई लोग, दुकान हो चुकी है पूरी खाली। सारे एसी हो चुके हैं हमारे रेडी। एक दो एसी जो ये बचे हुए हैं, ये कल की डेट में होंगे। और हमारे आसिफ भाई गैस डाल रहे हैं इस एसी में। और ये बाकी सारे एसी रेडी हैं लाइन से। ये ओजोनल है 2 टन का, ये हिटाची है, ये डाइकेन है, ये वाला वोल्टास है, ये भी ओरिजिनल है। ये डाइकेन है, ये वोल्टास है, ये भी हिटाची है। अगर किसी को चाहिए भी हो तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इधर हमारे स्प्लिट एसी पड़े हुए हैं।